डॉक्टर मैडम, पेशेंट आ रहा है। भेजो आ रहा है। हाँ, लेंगी क्या? क्या लेंगी? अरे वही। क्या है दे रहे हो? अरे वो लिया नहीं तुमने कभी खट्टा खट्टा मैडम लेंगी? क्या दे रहे हो? लाल लाल। लाल लाल? हाँ, तुम पे कहाँ से लाल लाल आ गया? मेरे पास लाल लाल तो है लोगी। मैं तो काला काला है। अरे लाल है, एक बार देखो तो सही। तुमने देखा नहीं है? लाल तो तुमने देखा नहीं, काला ही काला देखा तुमने मेरा। लाल लाल देखो लो, ये लाल लाल है। अच्छा, हाँ। ये क्या है? अरे ये तुम्हारे लिए लाया हूँ अपने ये तो घर है से। वो आड़ू। आड़ू आड़ू आड़ू। हाँ, हाँ, खाओगी? खा लेंगे। हाँ तो सही है। तो मैडम हम पेशेंट भेजें? भेजो। नाम क्या है? नाम मैडम नैन सुख। नैन सुख। उम्र? उम्र है 35। 35। प्रॉब्लम? प्रॉब्लम मैडम ये है ना, तुमको लग रहा है ज्यादा आ रहा है। हमें बहुत आ रहा है, बहुत ज़्यादा आ रहा है। इतना ज़्यादा नहीं आना चाहिए मैडम। ये क्या रखा तुम्हारा? अरे वो मत खाओ। हाँ, मैडम उल्टा क्यों डालेंगे? सीधा सीधा डालो ना। सीधा डालो है। हाथ उठाओ। सही सही, नीचे करो। अच्छा एक बात बताओ, जब बाथरूम जाते हो तो तुम्हें कुछ होता है? बाथरूम से आते होगे करके तो तुम्हें कमजोरी महसूस होती है, लूज हो जाते हो, कतई लचो पचो हो जाते हो तुमको जब बाथरूम जाएंगे तो एनर्जी खत्म होगा तो लूज पूज तो हो जाएंगे। हाँ, आते हो तो लेट जाते हो, बाथरूम से बार बार जाते हो, बार बार। हम्म। अच्छा, ऐसा नहीं होगा। ऐसा ही मैडम, आपको देखते ना फिर बाथरूम जाना पड़ता मेरे लिए। देख देखते आपको देखा नहीं बाथरूम जाना पड़ा, आपको देखा नहीं बाथरूम जाना पड़ा नहीं मैडम। सर ये बात सारी छोड़िए मैडम, देखने दाखिला की आप हमको इलाज कीजिए मैडम। इलाज कर रहे हैं? हाँ, कैसा है? ज़्यादा है कम है? सही है। सही है। हाँ। देखो तुमको खांसी आ रही है। ऊपर का सही है, नीचे का सही है मैडम? सब सही है। अच्छा, तुमको खांसी आ रही है बहुत ज्यादा। हाँ खांसी बहुत बार है। बार, इसके लिए तुमको कुछ करना पड़ेगा। करना ही पड़ेगा मैडम। हम जब हमारी घरवाली थी नहीं तो वो हमें डेली दूध पिलाती थी मैडम। हम दूध पीते थे, स्वस्थ रहते थे। दूध पीते थे, स्वस्थ रहते थे। अब तो मैडम दूध देखने को भी नहीं मिल रहा, पीने को तो छोड़ो, तो खांसी और ज्यादा बढ़ गई है हमारी। अच्छा, देखो हाँ ये काम तो देखो मैं कर सकती हूँ, हाँ, लेकिन थोड़ा ये ज्यादा लगेगा। कोई बात नहीं। खांसी तो हमारी जब तक खांसी नहीं जाएगी मैडम, हमें मतलब इलाज करना पड़ेगा आपको। खांसी चली जाए उसके बाद इलाज बिल्कुल करना चला पड़ेगा। जाएगा गारंटी के साथ। हाँ। लेकिन ज्यादा ये लगेगा। वो कोई बात नहीं, कितना भी लग जाए मैडम, हम तो कमाई इसलिए रहे हैं। हाँ, चलो फिर क्या हमें मतलब जो हमारा खांसी दूर करो, कैसे खांसी दूर होगा? तुमको इसके लिए दूध पीना पड़ेगा हमारा वाला। अच्छा दूध? हाँ, वो कैसे पिएंगे मैडम? हमें तो शर्म आएगी। तब खांसी नहीं ठीक होगा, जाओ पिए। नहीं मैडम, मैडम पिला दीजिए। हम शर्म कोई बात नहीं मैडम, शर्म आती तो कोई बात है, हम आंखें नहीं चलेंगे, आंखें नहीं चलो आ चलेंगे जाओ। मैडम। ऐसे तो बहुत ज़्यादा शर्म आएगी। कोई कपड़ा वपड़ा ले लो मैडम, हमें तो ऐसे, हम तो ऐसे तो बहुत शर्म आती है हमारे लिए। हाँ मैडम, फिर खांसी तो नहीं रहेगी ना मैडम? बिल्कुल नहीं रहेगी। हाँ, क्योंकि घर तो हमारी घरवाली थी, हमें दूध कभी खांसी नहीं आई। अब खांसी आ रही है जब से 2 महीने से, 2 महीने से चली गई है, अब खांसी आ रही है। चलो देखो तुम्हारी अब खांसी तो ठीक हो जाएगी। हाँ तुम्हारी खांसी तो अब आएगी नहीं, मतलब कभी नहीं आएगी। मिल जाएगा। अभी तो आ रही है। अभी तो आ रही है, तुरंत थोड़ी ठीक होगी। अच्छा 1-2 बार और आ जाना। अच्छा, एक दो और देखो किसी से बताना नहीं, नहीं बताएंगे मैडम? किसी से नहीं बताना, किसी को नहीं ठीक है? बताना। हाँ, ठीक है। गोली खानी पड़ेगी? रात में 1 ले लेना। क्या? गोली अच्छा गोली लेनी पड़ेगी, मैं सोचा बता लेना पड़ेगा। 1 लेना गोली बस। अच्छा। ठीक है, जाओ। इंजेक्शन लगा दो मैडम। तुमसे तो कहीं इंजेक्शन लगवाना पड़ रहा है, क्या पता दूध ने आराम नहीं दिया तो इंजेक्शन आराम दे देगा, इंजेक्शन ने आराम नहीं दिया दूध आराम दे देगा, है ना?
ये भी तो है। गले में मत टांगो, तो वहीं रखा रहे तो कोई दिक्कत नहीं, तो वहीं डॉक्टर नहीं लग रही है, समझे। अच्छा लेटें, लेटना पड़ेगा मैडम जी। अच्छा ऐसे लग जाएगी मैडम, ऐसे लग जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। ऐसे लगा दो, आराम से लगाना। अरे मैडम सुन, मैडम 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 सुन, अरे मैडम थोड़ा थोड़ा कम भोगो, कम भोगो, अरे कम भोगो, दर्द हो रहा है ज़्यादा, दर्द हो रहा है जी। अरे तुमने तो पूरा पूरा ही भोग दिया, पूरा इंजन बिल्कुल काम करेगा दवा, पूरा भोग दिया मैडम तुमने तो। ऐसे मत घोपा करो थोड़ा। लगता है अपनी खांसी मुझे दे दिया तुमने। अरे अभी तो खांसी दिया कहाँ, खांसी तो हम दे दिया आपको अपनी। जाए चश्मा मेरा है। अरे मैडम सही चश्मा आपका छूट जा रहा है। 4 नंबर। यस मैडम।